क्वालिटी बिल्कुल बंद आंखें, बहुत ही लाजवाब माथे के अंदर। क्या इसकी गजब क्वालिटी है गौ माता की। हम पे देखो इसकी पूरी हाइट, लेंथ, बॉडी स्ट्रक्चर, प्योरिटी, सब चीज़ें क्या गजब क्वालिटी है। चलाना वैसे हम इसको देखो, हाइट, लेंथ, प्योरिटी, बॉडी स्ट्रक्चर की बनावट, सब चीज़ें देख लो आप। बिल्कुल छोटा सा मुँह, तोतापुरी फेस है। उल्टा मटका रख दो, पानी का जग रख दो सिर के ऊपर, इतना प्यारा हेड है, पूरा बड़ा हम्प। सुबह मैं इसको चला के दिखा रहा, थोड़ी सी आ जाएगी। मैं कुछ भी नहीं दिखा पा रहा हूँ, देख ये जितनी है ना उसकी 50% भी नहीं दिख रही इस वीडियो के अंदर। जैसी ये है उसकी 50% भी नहीं दिख रही है इस वीडियो में। देख लो आप, इतनी गजब एडर की बनावट बनाएगी, थनों में गैप बनाएगी। देख लो आप, देखो क्या क्वालिटी है। ले बिल्कुल बंद आंखें, बिल्कुल तोतापुरी फेस, सुपर क्वालिटी की बच्चियाँ।